9 लाख रुपए का हमने ये गेमिंग पीसी सेटअप रेडी किया है, जो कि फीचर करता है वर्ल्ड फास्टेस्ट प्रोसेसर Ryzen 9 9950X 3D। जो हमने मदरबोर्ड लगाया है B850 गेमिंग प्लस वाईफाई। साथ में हमने RTX 5070 हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। 32 GB की यहाँ पर रैम हमने इस्तेमाल की है। 6000 मेगाहर्ट्ज RGB की XPG लांसर। 1 TB की Gen 4 की NVMe हमने इस्तेमाल की है। Asus Prime 5070 वाइट कलर में चिट्टा हमने इस्तेमाल किया, चिट्टा मदरबोर्ड इस्तेमाल किया है। केसिंग आप लोग देख सकते हैं, थंडर डेजरा की तरफ से ये केस आता है, ये भी वाइट में केस है। साथ में हमने सोनिक का हमने यहाँ पर इसमें 7 RGB फैंस हमने यहाँ पर इस्तेमाल किए हैं, जो कि सारे के सारे वाइट थीम के ऊपर हमने सिस्टम में रेडी किया है। 850 वाट की XPG की गोल्ड की सप्लाई हमने यहाँ पर इस्तेमाल की है। साथ में हमने भाई को जो है HP ओमन की तरफ से ये कीबोर्ड आता है, ये भी दिया है। साथ में आप लोग देख सकते हैं माउस भी है, LCD भी है 2K 180 हर्ट्ज की। 360 mm का यहाँ पर हमने इस प्रोसेसर को कूल डाउन करने के लिए 360 mm का हमने कूलर हमने इस्तेमाल किया है। थर्मल राइट की तरफ से फ्रोजन इन्फिनिटी जो आता है। अगर आपने भी ऐसा सिस्टम बनवाना हो तो आप हमें रब्ता कर सकते हैं। हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है वो है 030962093332। आप हमें फेसबुक पे, आप हमें इंस्टाग्राम पे आप हमें रीच आउट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।